Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nitha Nanda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charno Dayam Gopijano Samayuktam Binda Vanam Manohar Vancha Kalpataru Vastaki Pasindu Vavacham Patitanang pavune bhavishna vibhyo namo namah Mukhaṁ karoti vācālaṁ pangum langhetagiram Yat kipātam haṁ vandi paramānanda vādhava Vṛndāvai tulsidepai piyāvai kesavasa Śṇa bhakti vade devi satva vattvai namo namah Nārāyana namaskritta nuran caiva narottamam Devin Sarasvatiṃ Vyāsaṁ Tato Jayo Mudīre Saṅkīrtane Kṛṣṇa Kathopadeśa Gauriya Patrasya Prakāsaneca Sadānurakta Guru Bhakti Yukto Bhakti Pramodākṣa Jagodvaruinu Deyam Sadā Paribhavagnam Avishtaduham Tethas padam siva virenchanutam saranyam Bhitatiham ponotapal bhavadiputam Bande mahapurushate charanar vindam Yat pada pallavana kachandamani chataya Bispuriji to kemapigovad gopavadushwadarshi Purunanuragara sasayagara saramurti Sāradhikā mahi kadā kibhāṁ karoṣi Śrī Kṛṣṇa Chaitanya Prabhu Nitya Ānanda Śrī Advaita Gadādhara Sivasadihi Gaura Bhakta Vinda Śrī Kṛṣṇa Chaitanya Prabhu Nitya Ānanda Śrī Advaita Gadādhara Sivasadihi Gaura Bhakta Vinda Hare Kṛṣṇa Hare Kṛṣṇa Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Ajanulambita hujau kanaka badato, Sanketanai kavitaro kamala yatakshu. Visham varo diya varo jugodharma palo Bande jagat priya karo karuna bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibha Rupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavanu Rupen Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Bibushi Tobam Bhagam Narayano Priyamananga Mada Paharam Bharana Sipurapati Bhajavi Shanatham Bhagi Shajusho Vadane Lakshmi Rijakshacha Bhakshashi Jasyasde Sambhir Kam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Kalena nashta pralaye baniyam veda sangita. Kalena nashta pralaye baniyam veda sangita mayado brahmane prakta
धर्मयस्याहं मदात्मकः कालेन नष्टा प्रलयी बनीयं वेद संहिता मयादौ ब्रह्मणे प्रोक्ता धर्मयस्याहं मदात्मकः। गौरी गोष्ठीपति श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद जगत गुरु जी ने बताए परिणामदर्शी पुरुषों का मंगल होता है। सन्यासी हो या तो ब्रह्मचारी हो किसी भी वेश में रहो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर ब्रह्मचारी वेश लेकर सन्यासी वेश लेकर परिणाम दर्शन नहीं हो रहा है तो आगे चलकर बड़ा मुश्किल मुसीबत खड़ा हो जाए। गौरी गोष्ठी बहुत ही सिलसिला भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद जगत गुरु जी ने बताएं परिणाम दर्शन करना जरूरी है। ये जगत में रहते समय माया देवी का जो सुंदर मार्केट बाजार खुले रखे हैं, खुल के रखी है माया देवी इस जगत में, तरह तरह का मार्केट टेस्टफुल आइटम इसका बाजार खोल के रखी है। लेकिन जो व्यक्ति विचारवान हैं, बुद्धिमान जो व्यक्ति वास्तव बुद्धिमान हैं, ये जगत का जो अपेक्षिक रूप में जो आनंदमय वस्तु है उसका पीछे परिणाम दर्शन करना चाहिए। चाहे ब्रह्मचारी हो सन्यासी हो, अगर सोचते रहे कि गृहस्थी लोग आनंद में हैं ऐसा करने से अच्छा था, तो यूं समझो कि इसका पतन होगा ही होगा, हो गया इसका पतन तो हो गया। परिणाम दर्शन से हम बच जाएंगे। परिणाम दर्शन होने से परिणाम दर्शन होने से बचने का रास्ता खुल जाएगा। और जो परिणाम दर्शन नहीं करते, जो अपेक्षित आनंदमय वस्तु है, सांसारिक आनंद है, कुछ भी आनंद है, इसमें ये जो अपेक्षित आनंद है इसका पीछे इसका परिणाम क्या है, ये अगर नहीं सोच पाते तो हो गया छुट्टी, मंगल इसका मंगल हो जाएगा। ऐसा ही है, प्रभुपाद जी ने सिखाया परम मंगल के रास्ते में जाने के पहले परिणाम दर्शन हर वस्तु का। दुनिया में जो कुछ भी है, जो दिखाई पड़ता है, जो कुछ दिखाई पड़ता है, सब कुछ अनुभव में आता है, हर वस्तु का अल्टीमेट व्हाट इज द रिजल्ट, परिणाम क्या है, ये साधु का ये जो दर्शन है ये ऐसा ही है। आम आदमी जिस चीज को देख के आनंद में उछल पड़ता है, साधु इसका परिणाम दर्शन करके चुप हो जाता। जानीसा सर्वभूतानां तस्सम जागृति संयम, जिस विषय में अर्थात परमार्थिक विषय, पारमार्थिक विषय में जब सांसारिक आदमी सोए रहते हैं, अरे क्या है, क्या रखा है, कुछ नहीं है, सोए रहता है पारमार्थिक विषय में, और साधु संतो लोग पारमार्थिक विषय में जगे रहते हैं। जानी सा सर्वभूतानं तस्सं जागृति संयमी, जस्सं जागृति संयमी सानी सा भस्वत, जानी सा सर्वभूतानं तस्सम जागृति संयम। ये जो निशा मतलब रात दर्शन करते हैं, इस समय संत महात्मा लोग जागे रहते हैं, मतलब कंसियास, कई कई गलती ना हो जाए, पतन ना हो जाए, इसीलिए पोपा जी ने बताए ये जो वर्ण आश्रम का सेग्रीगेशन है, विभाग है, और वर्णाश्रम का गाइडेंस का अनुसार अपना जीवन जिंदगी को चलाने का जो निर्णय शास्त्र में है, ये कहाँ तक सत्य है,
जब तक ये शरीर है, बद्ध दशा है, तब तक ये तो सच्चा है। लेकिन जब परमहंस अवस्था में चले जाए, बंधन जो बंधन दशा है, बद्ध दशा का बाहर चले जाए, तो ये वर्णाश्रम धर्म कोई काम का नहीं है। समाज संसार के लिए ये बड़ा काम का है। प्रभुपाद कह रहे हैं, हर जीव, प्रत्येक जीव अपना जो शरीर का जो एक छिलका है, प्रभुपाद कह रहे हैं ये जो बाहर में रक्त मांस का शरीर है, ये छिलका, प्रभुपाद कहते रहते हैं ये हर आदमी ये छिलका का सेवा लेके व्यस्त है। इतना इतना मूर्ख है, इतना बुद्धू है। वो बात कह रहे हैं, हर जीव, प्रत्येक जीव अपना बाहर का जो छिलका है इसको लेके व्यस्त है। इसी कोई मैं समझ के बैठे हैं। इसी कोई ये शरीर कोई मैं समझ के बैठे, इसका बाहर जा नहीं सकते। मैं भगवान का नित्य सेवक हूं, भगवत सेवा मेरा नित्य धर्म है, ये सब कहां विचार, कुछ नहीं है। ये सब विचार कुछ नहीं बनता है। ये वर्णों और आश्रम का विचार लेके जो वर्णाश्रम धर्म हो, ये क्या नित्य है? ये क्या नित्य है? क्या कभी नहीं, ये कभी नहीं नित्य है, लेकिन ये इफेक्टिव है। जड़ संसार में ये बड़ा, जड़ संसार में ये बड़ा अच्छा चीज, जड़ संसार में इफेक्टिव है लगेगा, लेकिन ये नित्य नहीं है। ये वर्णाश्रम धर्म हमारा नित्य धर्म नहीं है। फॉर द टाइम बीइंग, आज का लिए, काल का लिए जरूरी है। वर्णों और आश्रम जब तक रहे, जीवात्मा का ऊपर एक छिलका रहे, मतलब कुछ जीव आदमी बन के आए, वर्णों और आश्रम को पालन करते हुए धीरे धीरे आगे बढ़ना चाहिए। क्योंकि वर्णाश्रम धर्म का सही ढंग से पालन करने से मेरा इहलोक अर्थात ई जगत में और परलोक में मेरा सुविधा होगी। वर्णाश्रम धर्म का सुष्ठु परफेक्ट पालन करें तो ई जगत में और पर जगत में मंगल हो, सुविधा होगा। मंगल नहीं, मंगल का बात नहीं, मंगल तो दूसरा बात है, सुविधा होगी, सुविधा मिलेगा। जैसे कि 100 जन्म तक कोई परफेक्ट वर्णाश्रम धर्म का पालन किया, 100 जन्म एकदम परफेक्टली कोई गलती नहीं की, वर्णाश्रम धर्म का अगर पालन किया हो तो इसको ब्रह्मा का पद मिलेगा। जब तक शरीर है, जब तक बंधन दशा है, तब तक ये वर्णाश्रम धर्म का पालन जरूरी है। इसका बाहर जाने से मुसीबत है, क्योंकि जीवों का अधिकार नहीं हुआ। काल चर्चा कर रहा था, से अधिकारी जो निष्ठा सगुण परिकीर्ति था विपर्यस्तु दोषहा, अपना अपना अधिकार में, अपना अपना अधिकार में स्थित हो जाना, अपना अपना अधिकार का अनुसार काम करना, बातें बोलना, काम करना, भावना करना, ये सुविधा है। शेषे अधिकारी जो निष्ठा सगुण परिकीर्तिता विपर्यस्तु दोषहा, शेषे अधिकारी जो निष्ठा सगुण परिकीर्तिता विपर्यस्तु दोष, अपना अपना अधिकार के अनुसार चिंतन करना, भावना करना, काम करना, ये ठीक है। लेकिन अधिकार का अतिक्रमण करके कुछ करने जाए, भगवान कह रहे हैं कि ये तो दोष लग जाएगा। ये तो दोष, ये तो शूद्र है, समझो कि ये शूद्र है। अशूद्र के लिए क्या है, वो तो गीता में, भागवत में हर जगह बताया गया। जो शूद्रों के लिए क्या करना है,
क्षत्रियों के लिए क्या करना है, वैश्यों के लिए क्या करना है, ब्राह्मण के लिए क्या करना है, सब बताया गया। लेकिन ये इसका पालन अगर नहीं करे तो मुसीबतें आन पड़ेंगी, मुसीबतें मुसीबत हो जाएंगी। ये 14 भुवन ये उपाधिक है, ये 14 भुवन जो है, 14 भुवन में उपाधिक स्थिति, ये 14 भुवन में जो मेरा जो स्थिति है, इट इज वन काइंड ऑफ टाइटल। अब मेरा नाम अरूप चक्रवर्ती अगर हुआ तो ये मेरा टाइटल है। ये 14 भुवन में जहां भी जाओ, जैसा भी जन्म हो जाए, इट इज वन काइंड ऑफ टाइटल, कुछ नहीं, ये अपारेंट है, नित्य नहीं है। चैतन्य महाप्रभु जी ने सिखाया ये हम ब्राह्मण नहीं है, ना हम विप्र न च नरपति ना वैश्य न शूद्र ना हम वर्णी न च गृहपति न वनस्पतिर्वा किंतु पद निखिल परमानंद पूर्ण मिता धेर गोपी भर्तुर पद कमल दासु दासु दासा। ये चैतन्य महाप्रभु सिखाए ना तो हम ब्राह्मण है, ना क्षत्रियो ना वैश्य ना शूद्र, न ही मैं राजा हूँ, न ही प्रजा हूँ, ब्रह्मचारी हूँ, सन्यासी बांधो तो कुछ नहीं हूँ। मेरा परिचय है गोपी भर्तुर पद कमल दासु दासन दासा, ये नित्य संबंध है। ये संबंधों का परिस्फुटन, ये संबंधों का परिस्फुटन होना यही भजन है, परफेक्ट भजन है। क्योंकि भगवान पूर्ण चैतन्यमय वस्तु, जीव अनुचैतन्य है, जीव भगवान का अंश है, ये सब जानते हैं, बहुत बार चर्चा हो चुके हैं। अब ये समस्या हो रहा है, जे भगवान जो ये जो श्लोक बताएं उद्धव जी को, जो कालेन नष्टा प्रलय बनियम वेद संहिता, मैं यादव जब भी ये चर्चा आएगा, फिर भी ये अभी चर्चा करना उचित है, इसमें कुछ रास्ता खुल जाएगा। कालेन नष्टा प्रलय बनियम वेद संहिता, मयादो ब्रह्मणे प्रक्ता धर्म ज श्याम मदात्मका। काल का प्रभाव में, महाकाल का ये जो फ्लो है, फ्लो ऑफ टाइम, महाकाल जो है ये अखंड वस्तु है, काल अखंड वस्तु, लेकिन हम भाग भाग करके अपना सुविधा के अनुसार विभाजन कर ली। कालेन नष्टा, काल की प्रभाव से ये दुनिया में अभी, हे उद्धव, ये प्रलय में वेद संगीता जो वाणी है ये अदृश्य हो जाता है। अदृश्य होने से किसी को पता नहीं चलता क्या दिव्य ज्ञान है, क्या वेद का वाणी क्या है, श्रौत पंथा श्रौत वाणी क्या है। भगवान कह रहे हैं कि देखो, कालेन नष्टा प्रलय वाणीयम वेद संहिता, मयादो ब्रह्मणे प्रक्ता धर्म यस्याम मदात्मका। ये वेद में मेरा धर्म जो है, मेरा धर्म में आत्मधर्म, आत्मरति का जो धर्म है, सब वही पुंसाम परो धर्मो, याद है ना भागवत का ये श्लोक, भागवत जी महापुराण में पहला स्कंध, सब वही पुंसाम परो धर्मो यतो भक्ति राधक्षये अहेतुक अप्रतिहता जयात्मा सुप्रसीदति। सब वही, सब वही यहां बताया गया, सब वही इन निश्चित रूप में, सब वही, वही मैंने निश्चित मेव, सबई पुंसा, पुंसा माने जीवात्माओं के लिए। अगर पुंसम ये शब्दों देख के कोई सोचे पुंगलिंग है, पुरुष है, ये गलत है, कोई अगर गलत समझे ये पुंसम ये शब्दों देख के समझे महाराज ये पुरुषों का धर्म बताएगा, स्त्री लोगों का कोई धर्म है नहीं क्या, ऐसा नहीं, विचार में गलती हो गया। सबई पुंसम मतलब सब जीवात्मा, पुंसाम शब्दों का ये माने होता है पूर, पूर मतलब एक मंदिर, ए शरीर,
ये शरीर को मंदिर बोला गया। इस मंदिर में भगवान परमात्मा रूप में बैठते हैं, जीवात्मा भी है इसमें, इसीलिए इसका मंदिर नाम रखा गया। सवई पुंसम परो धर्म, पूरे मतलब मंदिर में पूरे देहे, पूरे मतलब ये शरीर में इसमें जो भगवान बसते, ये जो जीव रहते हैं इसका नाम है पुंसम। पूरे देहे बसति इति पुंसम, पूरे मतलब इस शरीर में जो जीवात्मा रहते हैं इसका नाम है पुंसम। तो तमाम जीवात्मा का नाम है पुंसम। सवई पुंसम परो धर्म, यही परो धर्म माने मतलब एब्सोल्यूट धर्म। ऐसे तो देह धर्म शरीर धर्म है, मनोधर्म ये तो रहता ही है, इसका बात तो छोड़ो। लेकिन बताया गया सवई पुंसम परो धर्म यतो भक्ति अध्यक्ष जी, जैसे अध्यक्ष जो भगवान में भक्ति हो जाए उसी को ही धर्म माना जाता है। पुंसम परो धर्म, उसी को ही परो धर्म माना गया, उसी को ही परो धर्म माना गया, जो कि इसी को ही परो धर्म माना गया। सवई पुंसम, जिसके द्वारा भगवान भगवत चरण में भक्ति पैदा हो जाए। सवई पुंसम परो धर्म यतो, जिसके द्वारा भगवान के चरण में भक्ति पैदा हो जाए, मतलब वैष्णव धर्म भगवत धर्म आत्मधर्म। सवई वही मैंने निश्चित में हो, सवई पुंसम तमाम जीवात्माओं के लिए, भगवान कह रहे तमाम जीवात्माओं के लिए सवई पुंसम परो धर्म माना गया, एब्सोल्यूट धर्म। क्यों सवई पुंसम परो धर्म यतो भक्ति, क्योंकि इसमें भगवत चरण में भक्ति हो जाए तो ये परो धर्म माना गया, एब्सोल्यूट धर्म, वैष्णव धर्म आत्मधर्म, ठीक है। यतो भक्ति अध्यक्ष जी, और ये भक्ति कैसा है ना, अहेतु की अव्यवहिता, अप्रतिहता अव्यवहिता, जो भी हो अप्रतिहता, जिसमें कोई रुकावट हो नहीं सकता। रुकावट आए तो अप्रतिहता ऐसे कैसे, इसका बाधा आ गया ये धर्म जाजन संभव नहीं है। तो अहेतु की, जिसका पीछे कोई कारण नहीं है। अहेतुकी का मतलब है इसका पीछे कोई कारण नहीं है कि बिजनेसमैन जैसे ये करने से ये करेगा, बिजनेस मोटिव ऐसा नहीं है अहेतुकी। और अहेतुकी मतलब कोई सेल्फ इंटरेस्ट नहीं है। अप्रतियता मतलब इरिसिस्टेबल, किसी भी हालत से कोई आदमी अगर भगवत भजन शुरू करे आत्मधर्मो भगवत धर्मो, इसको रोकना मुश्किल हो जाता। अहेतु की अप्रतियता जयात्मा सुप्रसिद्धति, जिसके द्वारा अंतरात्मा सुप्रसन्न हो जाते हैं। ये बात ध्यान देना इस बात का, हमने धर्म किया, हमने भजन, हमने दिखा लिया भजन कर रहा है, अरे भजन कर रहा है तब समझे कि अंतरात्मा जब प्रसन्न हो जाए। मायाबद्ध जीव पल पल में संतुष्ट हो जाए, पल पल में रुष्ट हो जाए, खने खने हैं तुष्ट, खने खने क्या होता है, खने खने तुष्ट रुष्ट हो जाता है, खने रुष्ट खने तुष्ट, खने रुष्ट खने तुष्ट, खने खने तुष्ट रुष्ट। अभी संतुष्ट हो गया फिर आनंद हो गया, आनंद अभी आनंद हुआ फिर रोना शुरू कर दिया, एग्जाम में पास किया तो आनंद उछल पड़े, मिठाई लाया मिठाई बदला तुरंत हो गया, दो घंटा बाद बाइक एक्सीडेंट हुआ लड़का मारा गया, बस हो गया। अभी आनंद अभी दुख, अभी दुख और फिर पल भर में आनंद में छलंग लगा, ऐसा जिंदगी है। ऐसा ही है जीवन, जिंदगी है। इसमें क्या होता है, जे अनित्य सुख भोग करने के लिए आदमी दौड़ता है, इसमें कोई विशेष नहीं है,
कालेन नष्टा प्रलय बानियम वेद संगीता। अरे प्रलय काल में ये वेद रूप जो मेरा वाणी है ये विनष्ट हो गया, विनष्ट नहीं नष्ट हो गया, विनष्ट शब्द का माने अलग है, नष्ट हो गया मतलब गायब हो गया। एग्जिस्टेंस है लेकिन हमारा सामने से गायब, इसीलिए हमने नष्ट हो गया बोला, विनष्ट होना ठीक नहीं। और मयादो भगवान कह रहे हैं मैं ब्रह्मणे मतलब ब्रह्मा जी को मयादो ब्रह्मणे प्रोक्त प्रोक्ता मैं फिर से दोबारा ब्रह्मा जी को बोला मयादो ब्रह्मणे प्रोक्ता धर्मो जस्या मदात्मक धर्मो जो मदात्मक धर्म है ये आत्मधर्म है, इसमें कोई गलती नहीं है बिल्कुल। धर्मो जस्या मदात्मक अगर भगवान ऐसा बता दिया तो इसका माने है भागवत धर्म आत्मधर्म नित्य धर्म सवई पुंसम परो धर्म ये एब्सोल्यूट धर्म है हर जीवात्मा के लिए। दिस इज कॉल्ड एब्सोल्यूट धर्म। एब्सोल्यूट मतलब अगर कहो तो हम अगर कहो चिल्ला चिल्ला के अगर कहोगे अगर चिल्ला चिल्ला कर कहोगे नहीं मानेंगे नहीं मानेंगे ठीक है तुम्हारा मर्जी, लेकिन कान खुलकर एक बात सुन लो, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, नहीं तो करोड़ों करोड़ों जन्म बाद यू विल हैव टू कम टू दिस लाइन, आना ही है, दूसरा कोई चारा नहीं है, अल्टरनेटिव नहीं है, दूसरा कोई रास्ता है नहीं। अगर चिल्ला चिल्ला के कहो मानेंगे नहीं पालन करेंगे नहीं काटा पीटी शुरू कर दो फायदा कुछ नहीं, क्योंकि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, नहीं तो करोड़ों करोड़ों जन्म बाद इसी रास्ता में आना पड़ेगा, यही रास्ता में आना पड़ेगा, तो क्यों ना अभी शुरू कर लो। जब कुछ रखा नहीं, जब कोई विशेष रखा नहीं, ये अनित्य संसार है, क्यों ना तैयार हो जाओ। उद्धव संगत संग उद्धव का प्रति उद्धव का प्रति जो उपदेश है भगवान का सुनने के लिए तैयार हो जाओ। सब वही पुंसाम परो धर्मो यतो भक्ति अधक्षज अधक्षज वस्तु नित्य वस्तु भगवान का चरण में भक्ति दिलाने वाले ये धर्म है। सब वही पुंसाम परो धर्म यतो भक्ति अधक्षज और अहेतुकी, इसका पीछे कोई बिजनेस मोटिव सेल्फ इंटरेस्ट नहीं, अहेतुकी अप्रतिहता ए इरिसिस्टेबल। प्रभुपाद जी ने बार बार ये हरिकथा में कहते थे भक्ति इज अ नेचुरल फंक्शन ऑफ योर सोल, आत्मा का ही स्वाभाविक गति है, जैसे नदी का गति पहाड़ी का चट्टी से हिमालय से आकर गंगा नदी सागर तक जाएगी ये कोई रोक नहीं सकता, और रोका भी है तो उछल पड़े पहाड़ का पत्थर का चट्टान पे एक धक्का लगाकर एकदम उछल पड़ते। मैंने देखा हिमालय में, हिमालय गया कई बार गुरु जी का आदेश लेकर, तीर्थ महाराज जी का आदेश लेकर कई बार गए देखने के लिए, ये अनुभव करने के लिए मैं कितना छोटा हूँ, इस बात को अनुभव करने के लिए मैं गया था, अभी जाने का इच्छा नहीं, मैं कितना छोटा हूँ, कितना गिरा हुआ इंसान हूँ, और कहाँ ये हिमालय है, हाँ इसको अनुभव। गुरुजी बोला जाओ बद्र विशाल देख के आओ, हृदय विशाल हो जाएगा, मतलब अनंत देव का साथ नाता जोड़ सकोगे। गुरुजी बोला जाओ, गुरुजी ऐसा बोले जाओ देख के आओ, समझ में आएगा तुम कितना छोटा हो। बद्र विशाल का दर्शन करने आओ, दर्शन करने के बाद महसूस हो जाएगा मैं कितना गिरा हुआ इंसान हूं, मेरा क्या परिचय है, क्या परिचय है मेरा, जो मैं हल्ला गुल्ला कर रहा हूं, अभिमान कर रहा हूं, अस्फालन कर रहा हूं, क्या परिचय है मेरा, कोई परिचय है इन्फिनिटी वर्ल्ड में? परिचय अगर है वो दो दिन का है और क्या, ये परिचय तो नित्य नहीं है, अनित्य है। गुरुजी ने बोला जाओ,
जब तक नित्यानंद अनंत देव का साथ संबंध नाता नहीं जोड़ जाए, जब तक अनंत देव नित्यानंदो का साथ संबंध जोड़ ना जाए, तब तक कोई रास्ता नहीं है। पर्सनैलिटी, सेल्फिशनेस, नैरोनेस, ये सब चलेगा, ये सब चलते रहेगा और कोई रोक नहीं सकता। जब तक अनंत देव के साथ मेरा संबंध ना बन जाए, श्री अनंत देव का चरण में मेरा स्थान ना हो जाए, क्योंकि अनंत देव का चरण में स्थान होने से मेरा जो क्षुद्र अनुभव है, मेरा जो पार्शियलिटी है, मेरा जो लोनेस है, मेरा जो प्रिजुडिशिकल आइडिया है, मेरा जो नैरोनेस है, संकीर्णता साय मिट जाएगा। बाजार का आदमी, कोई नेता, कोई शो कॉल्ड धर्मीय नेता जो भजन नहीं करते, परफेक्ट दिखावा, अरे वो तो दिखाता है, अरे सब एक है, अरे क्या ये सब एक है, ये जो धांधाबाज, ये धांधा करने वाले जो धार्मिक नेता, धर्मियों नेता, ये जो धांधा करने वाले पॉलिटिकल लीडर, स्पिरिचुअल लीडर, ये दे आर ऑल स्पिरिचुअल माफिया। पॉलिटिकल लीडर तो स्पिरिचुअल माफिया नहीं है, ये जो धर्म करने वाले, ये लोग का मकसद है उल्टा। ये लोग मुंह में जवान पे, ये लोग मुंह पे बोलते हैं सब एक है, लेकिन अपना जो सेल्फ इंटरेस्ट है उसको संभाल के रखते हैं, बोलने के टाइम ही अनाउंस कर देते हैं, अरे सब समान है, सब बराबर है, क्या है सब। लेकिन इसमें इसका समदर्शन नहीं है, इसमें इसका समदर्शन नहीं है, तो धंधाबाज है, चालू है, ये अपना सुविधा के लिए ऐसा बोल रहे हैं। लेकिन असली तो विचार ये है, इसका अंदर में कोई समदर्शन नहीं आए, ये सब सिर्फ कह रहे हैं अपना माल लूटने के लिए कह रहे हैं, इसका मकसद ये है। सो पॉलिटिकल लीडर है, कुछ भी है, अगर कहे वो कह सकता है, कौन रोके, लेकिन इसमें कोई सुविधा नहीं होने वाला। ये तो अपना सेल्फ इंटरेस्ट को धर्मों का आर पे, जो स्वाभाविक सो कॉल्ड धर्मियों नेता जो है, धर्म की आड़ में वो अपना स्वार्थ को लूट रहा है, लेकिन आम आदमी समझे नहीं, वो तो बेचारा कुछ समझता ही नहीं, बोले क्या है। जो भी है, ये अनंत देव, नित्यानंद अनंत देव बलराम जी का चरण में, अर्थात आकर गुरु का चरण में जब मेरा स्थान नहीं बन जाए, तब तक मेरा जितना डिसेटिस्फेक्शन, मेरा अभाव, अभिजोग, अज्ञान, ये छूटने वाला नहीं है। भगवान उद्धव जी के बताएं, कालेन नष्टा प्रलय बनीयम वेद संगीता मयादो ब्रह्मणे प्रोक्ता धर्मु यस्याम मदात्मकः। जिस वेद को दुनिया का आदमी उल्टा समझते हैं, वेदश्च सर्वैरहमेव वेद्य, और कहते हैं भगवान ने कह दिया, तमाम वेद छानबीन करने का बाद, तमाम वेदों को छानबीन करने का बाद अगर मैं नहीं मिला, कोई समझ में किसी को अगर नहीं आया भगवान कहाँ है, तो उसका वेद पाठ करना फजूल है। तमाम वेद को छानबीन करके देखने के बाद अगर मेरा कोई संधान नहीं मिला वेदों में, तो उद्धव ये वेद पाठ करना बेकार है। और वेदों का जो सिद्धांत विचार है, ये साधारण आदमी के लिए संभव नहीं है। इसलिए वेदांतो वेद ही है, वेदांतो मतलब है वेद का अंतिम पार्ट, मतलब उपनिषद,
वेदांतों से भी ये जो है ये सारे वेद ही है, लेकिन वेद से उठा उठा कर समझा बुझा कर इतना सुंदर करके रिप्रेजेंट की कि आम आदमी को समझे, कुछ समझे। वेदांत तो आम आदमी समझे नहीं। उपनिषद का थोड़ा ऋचा है, थोड़ा कहानी है, और कहानी का माध्यम उपनिषद में जो सारे तत्व ज्ञान को खुलासा करने का प्रयास किया, उसमें थोड़ा बहुत सुविधा हो सकता, नहीं भी हो सकता, क्योंकि आदमी एक समझ नहीं जाए। वेद पुराण भागवत रामायण महाभारत एक समझाने जाए और उल्टा समझा, तो भगवान ने स्वीकार कर दिया। ये वेद में आत्मधर्मो उपदेश था, कल्पा एक काल के प्रभाव के द्वारा, महाकाल के प्रभाव के द्वारा ये अदृश्य हो गया, नष्ट हो गया, किसी को पता नहीं। इसीलिए उद्धव कल्पारंभे, ये कल्प जो है जिस कल्प में मैं बात कर रहा हूं, ये कल्प में ब्रह्मा को मैंने बताया, भगवान कह रहे हैं कल्पारंभे, कल्प का प्रारंभ है, मैं ब्रह्मा को ये वेद का वाणी तत्व ज्ञान मैंने बताया था। और ऐसा करके परंपरा के अनुसार तेनो प्रत्या सपुत्रायो मनवे पूर्वजायो शाततो भृगवादयो हैं अग्रिन्नन सप्त ब्रह्मो महर्षयो। मतलब क्या है, मुझे ब्रह्मा अपना पुत्र मनु को बताया, मनु से भृगु आदि सप्तर्षि को बताया, ऐसा करके परंपरा का अनुसार ये जगत में ये ज्ञान का जो फ्लो है, प्रवाह है, ज्ञान का जो प्रवाह है, ये फ्लो ऑफ ज्ञान ये बहते चला। ऐसा करके ऋषि मुनि से लेकर जितना सारे राक्षस है, सारे ये जगत तो छोटा मोटा नहीं है। तमाम दुनिया देखो कितना विचित्र है। और भगवान ने ऐलान कर दी कि ऐसा करके परंपरा का अनुसार ये ज्ञान चलना चाहिए था, लेकिन जब डिस्प्लेस्ड हो गया, परंपरा टूट गया, तो इधर उधर हो गया ज्ञान। एक ही नॉलेज समझो कि भगवान ब्रह्मा को बताया, ब्रह्मा समझा, ब्रह्मा मनु को बताया, मनु ऋषि को बताया, ऐसा करते करते इसका जो उल्टा विचार है, उल्टा विचार हो गया। उल्टा विचार होने के बाद क्या हुआ, ये परंपरा का जो सार वस्तु है, परंपरा का सार वस्तु क्या है, परंपरा का विशेष क्या है, परंपरा का सार वस्तु क्या है, परंपरा का सार वस्तु है जो पहले भगवान ने सिखाया वो ज्ञान इंटैक्ट, विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, कोई विकृत तो नहीं हो गया, विकृत रूप से अगर आ गया तो परंपरा का जो विशेष है, परंपरा का जो डिग्निटी है, ये खत्म हो गया। अगर सही ढंग से परंपरा का अनुसार विशेष ज्ञान को इंटैक्ट आचरण का माध्यम धीरे धीरे बहते आ रहे हैं, और कोई अगर इसमें विकृत भाव पैदा हो गया ना समझने का कारण अगर विकृत भाव हो गया तो हो गया ये विकृत। तो परंपरा का जो विशेष है, ये विशेष क्या है, व्हाट इज द यूटिलिटी ऑफ परंपरा, बोले परंपरा का यूटिलिटी है विशुद्ध ज्ञान को आदिकाल से ये परंपरा भागवत तत्व विज्ञान को इंटैक्ट हुए मेरा पास ये जो आता है ये परंपरा का अनुसार। अगर नहीं आता है तो यूं समझो कि परंपरा टूट गया, और परंपरा का स्ट्रीम भागवत परंपरा ढूंढ लो कहाँ से वो कनेक्शन है। ऐसा नहीं हो सकता कि फ्लो ऑफ नॉलेज, दिव्य ज्ञान का नॉलेज जो फ्लो है वो खत्म हो गया,
ये हो ही नहीं सकता। अब इस चैनल से खत्म हो गया, दूसरा चैनल देखो, ये हो ही नहीं सकता। भगवान ऐसा बेवकूफ, भगवान ऐसा बेवकूफ नहीं है कि परंपरा को खत्म कर देंगे। इसीलिए प्रभुपाद ने प्रतिज्ञा करके बताया, ये जो भागवत परंपरा भक्ति विनोद धारा, ये जो भागवत परंपरा भक्ति विनोद धारा, ये कभी रुकेंगी नहीं, ये कभी खत्म नहीं होने वाला, ये प्रतिज्ञा है। और ये जो विकृत होने का प्रसंग है, कैसे होता है, समझो को एक गुरु का शिष्य है, ये गुरु शिष्य है, शिष्यों का शिष्य है, ऐसे किसी ने समझा नहीं, गलत समझा, क्योंकि उसका हो सके उसका शरणागति सही नहीं था, या हो सके इसका गुरुजी उल्टा समझा, जैसे रामानुजाचार्यों का धारा, बहते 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 अब दूसरा एक ब्रांच हो गया रामानुजाचार्यों, रामानुजाचार्यों से रामानुजाचार्यों जो है ना, इसके रामानंदी धारा चल गया, लेकिन इंटैक्ट रामानुजाचार्यों का शिक्षा इसमें नहीं है, प्रभुपाद जी ने बताया, थोड़ा डिविएटेड हो गया, ये होना ही है परंपरा के अनुसार। ऐसा ही है, भगवान ने उत्तर दिया, एवं प्रकृति वैचित्रात भिद्यते मतयो निना, महाराज ऐसे कैसे होता है, भले ऐसा होने का कारण है, हर जो ये परंपरा के अनुसार चल रहा है, किसी का संस्कार अलग है, और बाई चांस से आ गया, इसका संस्कार अलग है, और कैसे कैसे ना जाने कैसे संयोग से यहाँ पहुँच गया, और इसका संस्कार अलग है, और होनहार का खेल है, वो मिल गया उसको परंपरा का गद्दी, हो गया छुट्टी बस। इसलिए भोपाल इच्छा करके किसी को गुरु इलेक्शन करके नहीं गया, ये साबित करने के लिए एक गुरु, ये जो गुरु आचार्य जो सब प्रकाश वस्तु है, इस बात को साबित करने के लिए, इस बात को प्रमाण करने के लिए, इस बात को साबित करने के लिए, इस बात को प्रमाण करने के लिए, जो परंपरा जो है आचार्य जो है एक गुरु है, इस स्वयं प्रकाश सब प्रकाश इलेक्शन के द्वारा, और सिलेक्शन और इलेक्शन के द्वारा ये निर्णय नहीं हो पाता। जब से ये शुरू हुआ तब से लफड़ाबाजी शुरू हो गया। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सरासर गलत है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये सरासर गलत है, हो भी सके, जैसे पौपात से केशव गोस्वामी भवन गोस्वामी इन टेक्नोलॉजी है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हो ही नहीं सकता, हो सके सब प्रकाश वस्तु हो सके। बामनदेव महाराज जी गुरु सेवा करते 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 गुरु सेवा, गुरु से तन्मय होके, ये जो शब्दों मैंने यूज किया ये बड़ा जरूरी है, तन्मय हो गया, गुरु सेवा करते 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 तन्मय हो गया, तब ये जो शिष्य है ये खुद गुरु हो गया। ये तो है शिष्य, लेकिन गुरु सेवा करते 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 तन्मय होके स्वयं गुरुमय हो गया। गुरुमय मतलब चारों ओर इसका गुरुमय हो गया, गुरुमय हो गया मतलब चारों ओर गुरु दर्शन हो रहा है, ये गुरु बन गया। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये सरासर गलत है, बाय चांस हो गया और नहीं भी हो सकता है, लेकिन भगवत परंपरा गारंटी। पापा जी ने इसलिए कृष्ण चतुर्मुख हर कृष्ण सेवनमुख ब्रह्मादित्य नारद ऐसा करके गुरु परंपरा दिखाया, उसके बाद जोड़ दिया भागवत परंपरा, उसके बाद जोड़ दिया भागवत परंपरा, क्योंकि भागवत परंपरा साइंटिफिक है, भागवत तत्व विज्ञान जिस महापुरुष से हमको मिला है उसका आचार आदर्श मिल गया, हो सके कि ये मेरा दीक्षा गुरु नहीं है लेकिन शिक्षा तो मिल गया। जैसे मिसाल दे, उदाहरण दे दे, श्यामानंद प्रभु का गुरु परंपरा बताओ, मैंने चर्चा किया बहुत पहले अंग्रेजी में बहुत बार,
श्यामानंद प्रभु का परंपरा बताओ कौन है? ये तो गौरीदास पंडित, वो कहां से जोड़ गया उधर? श्यामानंद प्रभु कैसे हो गया राधा रानी का जो ये जो श्यामानंद प्रभु कनक मंजरी, श्यामानंद प्रभु कनक मंजरी और जीवो को सही बा सिद्धांत विचार शिक्षा लेते हुए बस उसी परंपरा में समा गया। आई बात समझ में? मैं कोई गप नहीं बोल रहा हूं, प्रैक्टिकल। ये तो गौरीदास पंडित का परंपरा, गौरीदास पंडित, हृदय चैतन्य, फिर उसका बाद दुखी कृष्ण श्यामानंद प्रभु है कैसे हो गया? बोले हाँ, प्रभुपाद जी ने ऐसा बताया, ये भागवत परंपरा इज अ साइंटिफिक प्रोसीड्योर, इसमें कोई गलती नहीं हो सकता। भागवत परंपरा जो है एवं प्रकृति वैचित्रात भिद्यते मतयोनिनां परम्परजेन केषाञ्चित् पाषण्ड मतयो अपरे। भगवान कह रहे हैं कि अर्जुन उद्धव, ऐसा माफिक ये जो अप्राकृत ज्ञान का जो फ्लो है धारा, ये चलते चलते कभी किसी का संस्कार थोड़ा सा अलग था और विचार भी अलग बन गया, और विचार अलग बन गया आगे चल के उसका जो उपदेश है, विचार अलग हो गया तो आगे चल के इसी ज्ञान का जो उपदेश बना है ये भी अलग हो गया। एवं प्रकृति वैचित्रात भिद्यते मतयोनिनां परम्परजेन केषाञ्चित् पाषण्ड मतयो अपरे। भगवान कहें थोड़ा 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 परंपरा का अनुसार चलते रहे और बाकी टूट गया परंपरा तो पाषण्ड मत यो अपरे। परंपरा का धारा किसी जगह चल रहा है, किसी जगह उल्टा हो गया, जाके पूरा उल्टा उल्टा बुझली राम, उल्टा हो गया पाषण्ड मत यो अपरे। ये पाखंडी मत को ये जो परंपरा का धारा का जो सिद्धांत विचार है, ये ब्लाइंड आप लोग अगर अंधा बन जाओगे तो देख नहीं पाओगे। ये मैं सिद्धांत तो बोल रहा हूँ, ये कोई चर्चा नहीं है, किसी का चुकली नहीं कर रहा हूँ, ये सिद्धांत तो है। ये परंपरा आप देख लिया, अरे महाराज गुरु बना के गया, अरे गुरु तो क्या हुआ, परंपरा का लिंक टूट गया। परंपर जिन किसान चीत, भगवान खुद बता रहे किसी किसी का अंदर परंपरा का अनुसार फ्लो, ये दिव्य ज्ञान का प्रभाव चलते रहे, बाकी जो है पाषण्ड मत यो अपरे, बाकी जो पाषण्ड मत आश्रय किया तो क्या किया जाए, बाकी जो है पाषण्ड मत का आश्रय किया क्या करोगे, लड़ाई कर लोगे, हो गया। भगवान को पुकारो, नित्यानंदो बलराम को, मेरे को बचाओ, फिर भागवत परंपरा के साथ हमारा संयोग हो जाएगा, मैं बच जाऊं। ऐसा बहुत सारे है, बहुत सारे केस हैं, ये कोई अस्वाभाविक नहीं, एबनॉर्मल नहीं है, ये बेसलेस नहीं है, ये निराधार नहीं है, ये निराधार विचार नहीं है, ये आधारित विचार है। जो भी है, अब जो इस किस लिए ये सब हम तत्व बताए हैं, क्योंकि हमको समझ में आए कि भगवान श्री कृष्ण प्रलय के समय जो वेद संगीता जो ज्ञान है, ये जो धर्मम जस्यांग मदात्मा कहा, ये जो लुप्त हो गया, नष्ट हो गया, लुप्त हो गया तो तमाम जगत बेसहारा हो गया, क्योंकि तमाम जगत का आधार है वेद नॉलेज। ये तमाम जगत का आधार क्या है, तमाम जगत का असली आधार, ये तो आदमी तो बोलेगा मानेगा नहीं, तमाम जगत का असली आधार है भक्ति, ज्ञान भक्ति, और क्या, इसके अलावा कोई स्थिति स्टेबिलिटी नहीं है, इससे इसलिए उठपटंग चलते रहेगा, कोई रुकने वाला नहीं है। तो ऐसा है परंपरा का जो फ्लो है, ये कभी चले कभी नहीं भी चल सकता है, भगवान बोला तो पाषण्ड मत अपरे, तो क्या करोगे। ऐसा करके प्रमाण दे दिया, ये भागवत परंपरा का फ्लो जो है ये पक्का बात है।
ये सृष्टि का पहले ब्रह्मा जी को भगवान श्री कृष्ण चतुर्श्लोक की भागवत बताएं। ब्रह्म संहिता में कई सारे प्रमाण हैं। जब भगवान ब्रह्मा को द्विज संस्कार ब्राह्मण संस्कार दिया, क्योंकि जन्मना जायते शुद्रो संस्कारा द्विजो भवेत। जन्म से हर आदमी शुद्र रहता है, जन्म से हर आदमी शुद्र, चाहे ब्राह्मण का लड़का भी हो, जन्म होने के बाद शुद्र रहता है। भाई इसका संस्कार हो जाए तो ब्राह्मण हो जाता। इसलिए शास्त्रों में कहा गया जन्मना जायते शत, जन्मों के द्वारा शुद्र जन्म होता है, और संस्कार होने के बाद द्विजो संस्कार हो जाता है। ब्रह्मा जी को भगवान श्री कृष्ण ये चतुर्श्लोकी भागवत में ज्ञानम परमम गुज्जंग में यद विज्ञान समन्वितम स्वरहस्यम तदंगमंच ज्ञान उपदितं मया जवानाम यथा भाव यद रूप गुण कर्म कह तथैव तत्व विज्ञानम अस्तुते मदनुग्रहात् अहोमिवास मेवाग्र नान्नज सहसत्परम पश्चादहम यदि तच्चोवशिष्य सोस्म्यहम द्वितीय अर्थम यद पतीत न पतीत चात्मनी तद्विद्यात्मानमयम यथावस यथा तमा यथा महांति भूतानि भूतेषु उच्चपचेषु अनु प्रविष्टान्न प्रविष्टानि तथा तेषु न तेषु हम एतावदेव जिज्ञासम तत्व जिज्ञासा सुनात्तन अन्य व्यतिरेकाभ्याम यत्सत् सर्वतो सर्व एतत् मतम समाधिष्टो परमेन समाधिना भवान कल्प विकल्पेषु न विमुह्यति। भगवान उपदेश तत्व ज्ञान का उपदेश देने का बात कह रहे हैं कि जो इसी को आप पालन करते चलो, मेरा ये उपदेश है, इसको पालन करते चलो, इसमें क्या होगा, सुविधा क्या होगी ना, इसमें आप भवान कल्प विकल्पेशु, कल्पो विकल्पो ये जो चलते रहे ना कल्पों का, ये कल्प विकल्प सुन न विमुझत कर ही चित, ये मेरा आशीर्वाद रहा। भगवान कह रहे हैं ये मेरा आशीर्वाद रहा ये आपका ऊपर, ये कभी अब ये तत्व ज्ञान को छोड़कर बिखर नहीं जाओगे। भगवान कल्प विकल्प सुन न विमुझत, और विमोहन आपका होना संभव नहीं। आई बात समझ में? भगवान ने वादा किया, भगवान ने आशीर्वाद करके बल दिया, क्योंकि सच पूछो तो ब्रह्मा ये भगवान का लड़का ही है, लड़का और का पद्म जोनी भगवान का नाभि का मंत्र आया तो भगवान का लड़का ही है और क्या है। ब्रह्मा दादाजी, ब्रह्मा दादाजी ये तो आदि है, आदि पुरुष है। तो भगवान कल्प विकल्प से न विमुज्जित कहे छे, भगवान ने वादा किया आशीर्वाद किया, अगर ये मेरा जो शिक्षा तरंग है मैंने चढ़ाया, ये जो शिक्षा दिया, ये भगवत तत्व परंपरा भगवत विज्ञान अगर आपका हृदय में बसे रहे चलते रहे, तो किसी भी हालत से आप विमोहन, मेरा जो माया है इसके द्वारा आपका विमोहन संभव नहीं है। भगवान कल्प विकल्प सु न विमुज्जत कर हिचित, किसी भी हालत से आप बिखर नहीं जाओगे। अभी देखो ये जो भगवान ने बताया था, ये तो उद्धव को ही बोल रहे हैं, आगे चल के मिलेगा ये सब। क्या भगवान अभी उद्धव जी को कह रहे हैं, ये जो हमने बताया ये बहुत बाद में आएगा, ये उद्धव संवाद में ही आएगा, लेकिन मेरा ये उद्धव संवाद नहीं है, उद्धव को शिक्षा दिए। उद्धव संवाद मतलब भगवान श्री कृष्ण ने उद्धव को बताया ये हमारा ये जो संवाद है ये लेके के ब्रजधाम में जाओ, ये उद्धव संवाद। कोई कई आदमी कन्फ्यूशन कर देते हैं, ये सोचते हैं कि भगवान श्री कृष्ण का जो अंतिम उपदेश है उद्धव जी को, ये उद्धव संवाद, ये नहीं। उद्धव संवाद मतलब ब्रजवासी लोग दुखी है, भगवान श्री कृष्ण अपना मैसेज भेजा है, ये उद्धव संवाद, ये बाद में चर्चा होगा।
और फिर 10 दिन लग जाएगा कम से कम, 10-12 दिन, उसके बाद उद्धव संवाद। अभी चल रहा है दूसरा सुधा विप्र चल रहा है सुबह में। अभी ये जो है ये चर्चा हो रहा है, ये श्री कृष्ण भगवान का अंतिम उपदेश। भगवान श्री कृष्ण को अंतिम उपदेश इसलिए, भगवान श्री कृष्ण जगत छोड़ने का पहले ही उपदेश दिए हैं, और पिछले कई दिनों से मैं चर्चा कर रहा हूँ उद्धव का मोटिव क्या है, उद्धव का मन की भावना क्या है, भगवान का मन का भावना क्या है, ये सब चर्चा करते आए हैं। और अभी जो स्थिति पर आए आ पहुँचे, भगवान उद्धव को कह रहे हैं कि लो तैरी हो जाओ, लो तैरी हो जाओ, मैं ये तत्व विज्ञान जो है, भगवत तत्व विज्ञान जो है, मैं तुमको बताएं, और तुम इस ये जो मैं जो तत्व विज्ञान है इसको पकड़ के रखना। पहले शुरुआत किए देखो, तत्व ज्ञान बोलते चले तो समझेगा कम आदमी, कम बुद्धि वाले। तो भगवान श्री कृष्ण ने सोचा कि ठीक है, एक एक उदाहरण के द्वारा बताया जाए। भगवान पहले कह रहे हैं कि मेरा पूर्व जो पूर्व पुरुष, भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि मेरा पूर्व पुरुष, मैं जदुवंशी हूं ना, मैं तो जदुवंशी हूं ना, जदुवंश में आगे चल के जदु महाराज रहते थे। जदु महाराज जी रास्ते में चलते समय एक सन्यासी, बच्चा सन्यासी अवधूत का साथ उसका भेंट हुआ, और देखने का बाद जदु महाराज हैरान हो गया। जदु महाराज जी ने ये बालक सन्यासी को देखकर हैरान हो गया और बोले, महाराज आप कैसे सन्यास आपका हो गया, सन्यास का तो कोई रास्ता ही नहीं है। आदमी अगर 100 साल जिए तो चौथा पाद में सन्यास लेना है, और अभी तो आप बच्चा हो, हट्टा कट्टा हो, देखने में इतना सुंदर है, तो आप तो शादी करके घर गृहस्थी बैठा सकते थे, क्यों नहीं किया, ऐसा प्रश्न किया। और दोबारा प्रश्न किए, ये आप जो आपको देख के लगता है कि आनंद में डूबे हुए हो, लेकिन आनंद का तो बाहरी कुनी बाहरी विचार में है। भगवान कह रहे हैं, जदु महाराज कह रहे हैं बाहरी विचार में आपका आनंद का कोई टॉपिक प्रसंग नहीं है, बाहरी दृष्टि में आपका आनंद मिलने का कोई प्रसंग है नहीं, फिर भी आपको देख के लगता है कि आनंद से भरपूर हो, आपका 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 सकल देखने से लगता है कि आनंद में डूबे हुए हो। ये आनंद का सोर्स, ये जो आनंद है आपका, ये जो आपका आनंद, आपका जो ये आनंद है, आनंद का सोर्स कहाँ है, ये आनंद का सोर्स कहाँ है। जदु महाराज का ये प्रश्न सुनकर अवधूत महाराज जी ऐसे तो किसी का साथ बात नहीं करते, मौन रखते हैं, ऐसे तो ये जो अवधूत महाराज है किसी का साथ बातें करते नहीं, लेकिन आज क्या हुआ, आज ऐसा हुआ कि आज अंग्रेजी कथा में भी कह रहा था, भक्ति इज द गाइडेंस। जदु महाराज जी का अंदर में जो भक्ति है, ये भक्ति जदु महाराज जी को गाइडेंस दिया, इंडिकेशन दिया अवधूत का साथ बातें करने के लिए। क्या हजारों आदमी जा रहा है रस्ते से हजारों आदमी जा रहा है किसी का साथ अवधूत सन्यासी का बातचीत नहीं हुई, इसका साथ क्यों हुआ, मतलब ये कारण है। जदु महाराज जो है भक्तिमान है, इसका प्रसंग है, बहुत सुंदर प्रसंग है। जदु महाराज का बहुत सुंदर प्रसंग है, जदु महाराज को धर्मों पालन करने वाले जितने हैं
इससे पॉजिटिव कर्म कंपैरेटिव सुपरलेटिव डिग्री में जदु धर्म सत्तम। जदु महाराज जी को बताया, जब भी जदु महाराज अपना पिता का जो आदेश है, पिता का जो विनती है, ये ठुकरा दिया था। आई बात समझ में? जदु महाराज जी ने पिता का जो आदेश है इसको टाल दिया, फिर भी जदु महाराज जी को धार्मिक व्यक्तियों में धर्म पालन कर धलन धर्म पालन करने वालों में धर्मों को पालन करने वालों में एकदम ऊंचा माना गया। क्यों? धर्म मतलब भगवत धर्म। जजाति जजाति का कहानी मालूम है ना, थोड़ा पीछे जा रहा हूं जबकि आपके इंटरेस्ट बढ़ जाए। जजाति है, जजाति जोदू का पिता है, जोदू का भैया भी है, हैं जोदुआ का और सारे भैया भी है, पुरु आदि सब है। जोदू जजाति का आदेश, पिताजी का आदेश को टाल दिया था। क्यों? जजाति माया में डुबकी लगा दिया। माया में जजाति जो है शर्मिष्ठा और देवजानी, देवजानी है, देवजानी है, देवजानी है शुक्राचार्यों का लड़की और विश्वपर्वा का लड़की है ये जो शर्मिष्ठा, क्या बताया अभी, हाँ, और दोनों में दोस्ती है। बहुत सारे कहानी है, मैं बताने वाला नहीं हूं। शर्मिष्ठा और देवजानी, देवजानी शुक्राचार्य जो का लड़का, शर्मिष्ठा जो है वो विश्वपर्वा का लड़की, और वो शुक्राचार्य जो का लड़की, दोनों में दोस्ती। ओ छोड़ो बात, तो सब कैसे माया में फंस गया जजाति, कैसे माया में फंस गया देवजानी का साथ, बहुत सारे हंगामा मच गया। इसके बाद देवजानी को लाना पड़ा, उसको भी शादी की, चुपके से बच्चा पैदा किया और ये हंगामा मच गया। जजाति का जो एंजॉयमेंट है, भागवत में कभी घटिया चीज का वर्णन नहीं है, ये नहीं समझना। भागवत में दिया हुआ है ये जजाति अपना इतना एंजॉयमेंट करते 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 थक गया, लेकिन आज तक उसका सेटिस्फेक्शन नहीं आया। जजाति का आज जजाति को अंतिम में साप दे दिया। कौन? शुक्राचार्य जो, जब रमन नहीं कर सकोगे लड़की का साथ मेरा, और फिर उल्टा हो गया, सोचा कि ये साप दे दिया मेरे लड़की के लिए खतरनाक है, बाद में उल्टा बोल दिया। बोले चलो किसी अगर आपका साथ जौवन विनिमय कर सके, किसी ने अगर राजी हो गया कि अपना जौवन आपको दे दे, आपका बुढ़ापा वो ले ले, ऐसा हो सकता है ऑल्टरनेटिव। इसी में जोदू को कहा गया, रिक्वेस्ट कहा गया, पिताजी ने बोला बेटा मैं परितृप्त, मैं सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ अभी तक, तुम अपना जौवन जो है, शरीर का जौवन भाव है, हमको दे दो, मेरा बुढ़ापा ले लो। जोदू ने बोला नहीं लेंगे। क्यों? बोले अगर अगर ले ले तो बुढ़ापा में हरिभजन नहीं हो सकता। जदू ने सोचा ये हरिभजन का खिलाफ है। जदू ने सोचा अरे महाराज ये तो हरिभजन का खिलाफ है, हरिभजन नहीं हो पाएगा, मैं विद्ध हो जाऊं, कोई का सेवा नहीं कर पाऊं, इसलिए मैं तो मेरा कहने का मतलब है, जब भी जजाति मतलब पिता का आदेश उल्लंघन किया, कौन? जोदू, मतलब जोदू का पिता जजाति इनके आदेश उल्लंघन कर दिया, मतलब हम नहीं करेंगे, फिर भी भागवत में इसको धर्म सत्तम, धर्म भागवत धर्म पालन करने वाले में इसका नाम आता है आगे। तो ये जो जोदू है, ये जोदू कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है,
हमने अभी बोला अंग्रेजी कथा में भी बोला सुबह में जो भक्ति इज द गाइडेंस, भक्ति इज द गाइडेंस, कहाँ जाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या बोलो। ये सुखदेव गोस्वामी जी कैसे आए, उसका पास कोई तार भेजा क्या? सुखदेव गोस्वामी जो परीक्षित, सुखदेव गोस्वामी जो परीक्षित का जो पयोपवेशन गंगा का किनारे सुखताल क्षेत्रों सुखताल कैसे आ गया? किसी ने तो बुलाया नहीं, कोई चिट्ठी नहीं भेजी, कोई इन्फॉर्मेशन मैसेज नहीं गया, तो फिर कैसे आ गया? इसी बात तो खुलासा कर रहा हूँ। अलक्ष लिंग निजलाभ तुष्टो बीतुष्च बालोई रवदूत बेश, क्या बताया? बोला आश्चर्य की बात है, अलक्ष लिंग निजलाभ तुष्टो बीतुष्च बालोई रवदूत बेश, अवधूत बेश, यह अभी अवधूत का चर्चा हो रहा है, ये दूसरा अवधूत है, सुखदेव गोस्वामी दूसरा अवधूत है। बोले कैसे पहुंच गया, कोई मैसेज नहीं भेजा, चिट्ठी नहीं भेजी, कुछ नहीं है। बोले भक्ति इज द गाइडेंस, अंतर में भक्ति है तो भगवान का प्रेरणा के द्वारा इसको सफाई दिखाई देता कि यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, सफा क्लियर क्लियर दिखाई देता, यही बात पक्का है, भक्ति इज द गाइडेंस। नहीं तो सुखदेव कैसे आया है? जद्रिच्छा गामो अटोमानो अनपेक्षा, जद्रिच्छया भगवान का इच्छा अनुपार, कोई बुलाया नहीं, जद्रिच्छया क्या हुआ? गाम माने पृथ्वी पर्यटन करते करते कदाचित आ गया। जद्रिच्छा गाम अटोमानो अनपेक्षा, किसी का वह डिपेंडेंट नहीं है, किसी ने इन्फॉर्मेशन मैसेज नहीं भेजी, मैसेज नहीं भेजी, नहीं भेजा, पहुंच गया। अलक्ष लिंग निजलाभ तुष्ट, अपने आप में संतुष्ट है। ये सन्यासी लोगों का लिए ये जो विधान है स्वाभाविक विधान, लेकिन इधर विशेष है ये अवधूत सन्यासी। जैसे हमारा नित्यानंद प्रभु अवधूत सन्यासी, ये साधारण सन्यासी नहीं है, अवधूत। कब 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 क्या करे, किस लिए करे, किसी को पता नहीं। ऐसा करते करते जदुराज रास्ते में चल रहे थे, इतने में जदुराज रास्ते में चल रहे थे, इतने में अवधूत सन्यासी का भेंट हो गया। अरे भेंट तो हर आदमी का ही हो रहा है, आते जाते कितना हजारों लोग आते जाते रहते हैं रास्ते में। लेकिन जदुराज को ऐसा लगा, क्योंकि जदुराज भक्तिमान है, दूसरा लाखों हजारों आदमी जा रहा है, अवधूत महाराज को सोचे कि पागल है, क्रेजी है, कोई तो जदू महाराज का मापिक समझा नहीं। जदू महाराज जैसे समझ गया कि ये कोई साधारण नहीं है, ये अवधूत सन्यासी है, ये पहुंचा हुआ संत है, इसका साथ थोड़ा बातें कर ले। ऐसा करके जब जदू महाराज सामने पहुंचे और धीरे धीरे प्रश्न किए, महाराज आप कौन हो, कहाँ के रहने वाले हों, ये प्रश्न तो नहीं उचित नहीं है, सन्यासी को ऐसा पूछना उचित नहीं है, आप कहाँ की रहने वाले, कहाँ का पूर्वाश्रम उचित नहीं, याद दिलाना उचित नहीं। लेकिन पहुंच गया अवधूत महाराज के सामने, और अवधूत महाराज भी समझ गए कि ये भी कोई साधारण नहीं है, नहीं तो दूसरे के साथ बात करते नहीं, दूसरे किसी के साथ बातें करते नहीं, अब बात करना शुरू कर दिया। अंतिम प्रश्न है, आप जो सन्यास लिया है, आप जो आनंद में डूबे रहते हो, आप जो आनंद में डूबे रहते हो, इसका कारण क्या है? व्हाट इज द सोर्स ऑफ योर एंजॉयमेंट, आनंद का उत्स कहाँ है? जदुराज का यह प्रश्न है, इसमें अवधूत महाराज थोड़ा प्रसन्न हो गया, बोले ऐसा माफिक प्रश्न किसी ने किया, ये तत्वज्ञानी पुरुष है,
तत्वज्ञानी व्यक्ति के साथ तत्वज्ञान चर्चा करना आसान है कि वो समझता है, बाकी साधारण आदमी के साथ चर्चा करो तो उल्टा समझता है, वो समझता ही नहीं, क्योंकि संस्कार का अनुसार अपना सोच विचार अलग होता है, क्योंकि संस्कार का अनुसार अपना सोच विचार जो है अलग होता है। कैसे होता है वो भगवान जाने। एक मिसाल दे दे, उदाहरण दे दे, जैसे कि पिता देवगुरु बृहस्पति हैं, जैसे कि एक मिसाल दे दे, देवगुरु बृहस्पति हैं, देवगुरु बृहस्पति का सामने इंद्र महाराज, स्वर्ग का राजा इंद्र महाराज और विश्वकर्मा दोनों शिक्षा तरंग चराने के लिए गया पहुंचा, लेकिन एक ही साथ बृहस्पति गुरु देवगुरु बृहस्पति एक ही साथ इंद्रो को बैठाया, विश्वकर्मा को बैठाया और एक ही साथ ये भगव ये जो तत्वज्ञान है, ये तत्वज्ञान का उपदेश दिया है एक ही साथ, कोई चुकलीबाजी नहीं की ये इस शिष्य को दूसरा बोलेंगे। जैसे अर्जुन का लिए स्पेशल टीचिंग्स है, ये द्रोणाचार्यों का स्पेशल टीचिंग्स है, स्पेशल अर्जुन के लिए एक्सक्लूसिव है, जो भी है छोड़ो। अब ये जो एक साथ शिक्षा देना शुरू कर दी बृहस्पति देवगुरु बृहस्पति विश्वकर्मा इंदो को एक साथ बैठा के एक ही भगवत तत्व विज्ञान को कह रहे हैं, एक ही भगवत तत्व विज्ञान कहना शुरू कर दी। बहुत दिन चला गया, उसके बाद देवगुरु बृहस्पति ने पूछा इंद्र महाराज जी को, राजन आपने क्या समझा, इतना देर तक जो भगवत तत्व विज्ञान का उपदेश मैंने किया, इसका प्रभाव क्या है आपका ऊपर, असर पड़ा नहीं पड़ा? बोले हाँ पड़ा। बोले तो बोलो। तो जब बोलना शुरू कर दी तो बोला है, थोड़ा बहुत बोला है, पक्का बोल नहीं सके, थोड़ा बहुत बोल दिया। इसके बाद विश्वकर्मा को बताया, तुमने क्या सोचा, तुमने क्या समझा, अब बताओ। इंद्र महाराज जी का जो भी ज्यादा तो पूरा नहीं हो पाए, लेकिन इंद्र महाराज जी इतना दिनों में ब्रह्मचर्य पालन करते हुए देवगुरु बृहस्पति का पास जो सीखा है ये सरासर गलत नहीं है, लेकिन पूरा पिक्चर नहीं, ब्रह्म क्या है एकदम बिल्कुल पक्का अनुभव नहीं है, फिर भी गलती नहीं है। लेकिन विश्वकर्मा को जब पूछा गया, विश्वकर्मा कुछ जवाब दे नहीं पाए। विश्वकर्मा को प्रीतम देवगुरु बृहस्पति का क्या, आप बताओ क्या समझा, लेकिन विश्वकर्मा कुछ बोल नहीं पाए। जब इंद्र महाराज जी को पूछा तो कुछ समझा है बताया, लेकिन विश्वकर्मा तूड़ा उल्टा। इसके बाद इंद्रो पुनः स्वाया गुरु जी के सामने, गुरु जी बोला और कई साल आप ब्रह्मचर्य पालन करके मेरा साथ पुनः आबार दोबारा पढ़ना शुरू कर दो तो आपका तत्वज्ञान ठहरेगा, नहीं तो नहीं ठहरेगा। एक ही साथ शिक्षा दे रहे हैं, एक ही गुरु दो शिष्य बैठा हुआ है, लेकिन अनुभव में फर्क है। क्यों? संस्कार में फर्क है, जो हमने बताया ना एक घंटा पहले, एवं प्रकृति वैचित्रात भिद्यते मतयोनिनाम परम्परजेन केसांचित पसंडो मतयो परे। परम्परजेन केसांचित, कभी कभी परंपरा चल जाए, कभी कभी उल्टा हो जाए,
परंपरा का अनुसार नहीं चलता है। एक ही गंगा का एक ही साथ गंगा जी का पानी, एक ही साथ गंगा जी का पानी, एक ही साथ एक ही हवाएं गंगा जी का पानी, एक ही मिट्टी है लेकिन फल में फर्क है। एक आम आम का वृक्ष है, दूसरा है जाम का वृक्ष है। जब भी दोनों ही एक ही वातावरण में पले पोसे हैं, दो वृक्षों का पालन पोषण, दो वृक्षों का पालन पोषण एक ही अनुकूल परिवेश में हुआ लेकिन फल में फर्क है। आम वृक्षों आगे चलकर आम दे रहा है और जाम वृक्षों आगे चलकर जाम दे रहा है। दोनों का फल में निम्ब वृक्ष है तीता फल, निम्ब वृक्ष जो है ये तीता फल देना शुरू कर दिया, ये स्वाभाविक है। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण जब ब्रह्मा जी को शिक्षा तरंग चराए, आगे चलते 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 कृष्ण ही तो चतुर्मुख है, कृष्ण से वनमुख, ब्रह्मा ही तो नारदेरमती, नारद होते मध्यकुदास पूर्णभोग पेद्यनवोदी नियरिमा उदववंशी अक्षोभ परमवंशी शिष्य बोली अंगीकार करे, अक्षोभर शिष्य तीर्थनाम परिचय परम्परा जनमण मते जयधर्म दास शिवपुरुष तुलम तमगति, ये जो है ताई तो भूमंत स्तुति व्यासुदा लोकपति व्यास ताई तो माधवेंद्रपुरी माधवेंद्रपुरी वाले शिष्यवासी, ये चलते रहे, ऐसे परंपरा चलते रहे। परंपरा अगर ना चले तो दिव्य ज्ञान को प्राप्ति करना इंटैक्ट असंभव है। दिव्य ज्ञान को प्राप्ति करना इंटैक्ट, कोई विकृत रूप से कोई दे दे लेना नहीं चाहे, इंटैक्ट कोई अविकृत रूप में परंपरा का शिक्षा हमारे पास अगर आए तो यूं समझो कि परंपरा पक्का चल रहा है। भगवान श्री कृष्ण ब्रह्मा जी को बताया, ब्रह्मा जी फिर आगे चल के सब बताया धीरे धीरे, कृष्ण ब्रह्मा जी तो नारद हो तो व्यास ऐसा कैसे चलते हैं। लेकिन ये परंपरा भी बीच में बहुत रुकावट आए और यहाँ जो भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को कह रहे हैं कि अपना अंतिम उपदेश, ये अंतिम उपदेश का अंदर, ये अंतिम उपदेश का अंदर, ये जो अंतिम उपदेश है, ये जो अंतिम उपदेश चल रहा है, ये अंतिम उपदेश का अंदर है ये प्रसंग। अर्थात जोदू महाराज कृष्ण कह रहे हैं कि मेरा कृष्ण कह रहे हैं कि मेरा परंपरा में, मेरा जन्म परंपरा में, मेरा आई बात समझ में, मेरा कृष्ण कह रहे हैं कि मेरा जन्म परंपरा में ये पूर्व जो ये जोदू नामक ये व्यक्ति थे, जोदू महाराज एक दिन अचानक एक अवधूत सन्यासी के साथ भेंट हुआ। उसका अवधूत सन्यासी समझ गए कि ये साधारण व्यक्ति नहीं है और जोदू महाराज भी समझ गए कि ये ऑर्डिनरी पर्सन नहीं है, ऑर्डिनरी कोई नहीं है। जैसे सप्तम स्कंद में जाओगे वहाँ देखोगे प्रह्लाद महाराज, वहाँ देखोगे प्रह्लाद महाराज एक दिन रात की अंधेरे में क्या कि अपना बेस को बदलते हुए एक दिन प्रह्लाद महाराज अपना बेस को बदलते हुए बाहर निकाले, रामचंद्र भी ऐसा करते थे, रामचंद्र जी भी ऐसा करते थे, 13,000 साल राजधानी संभाला और बीच बीच में राम जी अपना बेस को छुपा के, अपना स्वरूप को छुपा के, बीच बीच में राम जी भी ऐसा करते थे, बीच बीच में राम जी भी ऐसा करते थे, कभी कभी बेस को छुपा के बाहर बाजार में निकालते थे विदाउट एनी सिक्योरिटी,
अकेला साधारण आदमी का मापिक जाते थे आप प्रहलाद महाराज के साथ भी एक अवधूत का दर्शन अजगर तपस्वी, ये अलग है। यहाँ जो है यहाँ जोदू महाराज जी का साथ, यहाँ जोदू महाराज जी का साथ भेंट हुआ ये अवधूत सन्यासी का। और अवधूत सन्यासी को प्रश्न किए, जब भी ये उम्र में छोटे हो, बच्चा सन्यासी है, कहाँ से आप सन्यास ले लिया, कैसे ले लिया, कैसे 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 आपने ले लिया, और कैसा आनंद है आपका अंदर में, ये आनंद का सोर्स क्या है। आप जो देखिए आनंद का सागर है, आप आनंद का कहाँ से आनंद आ रहा है, तो अवधूत महाराज जैसे अवधूत महाराज को प्रश्न किया गया, जैसे ही अवधूत महाराज को जोदू महाराज ने प्रश्न किया, उस समय तुरंत उत्तर देना शुरू कर दिया, क्योंकि मालूम था ये जोदू महाराज कोई मेटेरियल आदमी नहीं है, जिसका खानदान में कृष्ण पैदा हुए। जोदूराज का ये प्रश्न है, एक प्रश्न के द्वारा प्रेरित, जोदूराज महाराज का ये प्रश्न के द्वारा प्रेरित होकर अवधूत बालक उत्तर देना शुरू कर दिए। क्या उत्तर दिए, पहले क्या उत्तर दिए, बोले महाराज मेरा अंदर में जो भी आप देख रहे हो, आनंद हो, कुछ भी एप्रिसिएबल प्रशंसनीय, ये मेरा गुरुजी का पास मैंने लिया है। आप अगर अवधूत सन्यासी कह रहे हैं, अवधूत सन्यासी कह रहे हैं कि महाराज अगर आप मेरा अंदर में कोई प्रशंसा करने वाले कोई गुनावली को देख लिया, तो जरूर समझ लेना ये जो क्वालिटी है, मेरा गुनावली है, ये मेरा गुरु से आया हुआ है, गुरु से, अपने आप नहीं आया, गुरु से आया। मैं हाँ गुरु जी से आया है, गुरु जी से हमने सीखा है, और मैंने अपना जिंदगी में 24 गुरु बनाए। हम लोग सब एक गुरु बनाता है, उसका बाद दीक्षा किसी से लिया, उसका बाद लाल कपड़ा किसी से लिया, या तो हरिनाम किसी से लिया, दीक्षा किसी से लिया, उसका बाद संन्यास किसी से लिया, तारत बहुत किस्म का गुरु। मेरा जिंदगी में एक गुरु है, जो शिक्षा, जो हरिनाम गुरु है, जो दीक्षा गुरु है, जो संन्यास गुरु है, सारे एक ही है। मेरा गुरु में कोई अंतर नहीं है, एक ही है। लेकिन अवधूत कह रहे हैं कि मैंने 24 गुरु बताए, अवधूत महाराज कह रहे हैं कि मैंने 24 गुरु बनाए। अच्छा 24 गुरु, हाँ 24 गुरु बनाए मैंने, और कैसे कैसे किसका पास क्या क्या सीखा, मैं बोलते चलूं, आप सुनते रहो। अब पहले बताएं, ये तो पक्का बात है, परमहंसो व्यक्ति जो है दुनिया में, मैं गुरुजी को भी देखा है, ऐसा नहीं कि गप है, गुरुजी को से देखा। गुरुजी टाइम एंड सिचुएशन का अनुसार उसका जो स्थिति है वो अलग अलग सा होता, मतलब आश्चर्य है, समय का अनुसार हमको शिक्षा देने के लिए ऐसा करते थे। एक ही गुरु, एक गुरु का सामने एक गुरु है मेरा बताएं, और ये गुरु कौन है, मतलब खिती है मिट्टी। हमारा पहला गुरु है मिट्टी। अच्छा पहला गुरु मिट्टी है, और मिट्टी इसलिए मेरा गुरु है, एक गुरु मिलना मुश्किल है, 24 गुरु बना लिया। परमहंस व्यक्ति का स्वभाव है, जो कुछ भी देखे आजू बाजू में सब शिक्षा ले ले। परमहंस व्यक्तियों का स्वभाव ऐसा है, आजू बाजू में जो कुछ भी देखे
जो कुछ भी देखे यूं समझ ले कि गुरु वस्तु, आजू बाजू में जो कुछ भी देखे उसमें शिक्षा लेते, आजू बाजू में जो कुछ भी देखे। जैसे एक बिल्ली है, बिल्ली से क्या सीखना है बताओ? ये तो 24 गुरु का अंदर नहीं है। मैं प्रश्न कर रहा हूं, बिल्ली गुरु, बिल्ली कैसे गुरु? बिल्ली टीचिंग अस हाउ टू डू एनीथिंग वेरी रिलैक्स्ड वे। ए डेलकार्नेज बोल के एक साइकोलॉजिस्ट है, वो इसका प्रवचन में है, बोले देखो कैट गोइंग टू टीच, बोले एक दिन मैंने ऊपर से छलांग लगाया, ओ हो, मेरा हड्डी टूट गया, लेकिन हमने देखा एक बिल्ली ऊपर से थक, उसका कुछ नहीं हुआ, इसलिए मैंने सीखा बिल्ली से ट्राई टू डू एवरीथिंग वेरी रिलैक्स्ड वे। तुम अगर रिलैक्स वे में स्टिप वेरी स्टिप स्टिप वे स्टिप वेरी स्टिप होके करोगे तो शरीर दुखेगा, मन दुखेगा, और वेरी रिलैक्स्ड वे। चूहे से क्या सीखा? चूहे से मैंने महाराज चूहे से सीखा, बदमाश आदमी बिगड़ सकता है, कुछ बना नहीं सकता। चूहे से मैंने सीखा, देखो ये जो चाल डाल है, किताब का गोडाउन है, मेरा लाइब्रेरी है, सब किट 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 काट के फेंक दे। उसको बोले हे छपा कर लिया, वो छपाएगा क्या, भागेगा? वो चाल डाल किसी अनाज उगाना संभव नहीं, इसके लिए एक चूहे के लिए संभव नहीं। चूहा कैसे उगाएगा? कोई सब्जी वब्जी नहीं, लेकिन काट सकता है, किताब काटे और कपड़ा रखो, कपड़ा सब 5,000-10,000 रुपये का कपड़ा कुट काट के छेक दे। यही सीखा मैंने। तो हर प्राणी से सीखना है, महाभारत में भी है, कुत्ता से भी सीखना है, चाणक्य पंडित जी ने बताया, ये कुत्ता से भी सीखना है। कुत्ता से क्या सीखना है? बरे जल्दी जल्दी सो जाए, ऐ वो तुरंत सो जाए, जल्दी जग जाए, खा ऐ कौन कौन कौन। कुत्ता ऐसा है, मैंने महाराज इतना सो रहा है, खट से थोड़ा सा शब्द हुआ, ऐ कौन है? है कुत्ता। और खा सकता है बहुत, ऐसा नहीं कि खा नहीं सकता, लेकिन थोड़ा बहुत दो कुछ नहीं बोलेगा, थोड़ा खा के रह जाए। बहुत खा सकता है लेकिन थोड़े में संतुष्ट होकर रह जाए चुपचाप। क्या सीखा? ये सब कुत्ता से सीखा। कुत्ता से सीखा सिंसियरिटी। कोई अगर बोले आप कुत्ता हो, हाँ कुत्ता तो है ही है, कुत्ता तो है ही है, कुत्ता से वफादारी, वफादारी सीखा है, कुत्ता सबसे बड़ा वफादारी सिखाता है, ठीक ही है, उसमें क्या खराबी है? तो ऐसा करके दुनिया का किसी भी चीज देखो, परमहंसो व्यक्ति जो है वो सीखते रहता है, ये सीखते रहता है, इसका नेचर ही ऐसा है। कोई भी देखे, कुछ भी देखे, कोई खराब चीज हो गया जिंदगी में तो ये सीख लिया, खराब चीज हुआ कुछ वो सीख लिया, तो ऐसे सीखना जरूरी है। और ये जो 24 गुरु का प्रसंग आता है, इसमें जोदू महाराज जी प्रश्न किए, तो ये सन्यासी ठाकुर, ये जो अवधूत सन्यासी ने बताना शुरू कर दिए, जब मैंने 24 गुरु बनाया महाराज, एक गुरु मिलना मुश्किल है, आपने 24 गुरु बना दिया। हाँ कैसे बनाया, पैसे बनाया, सुनो आप। बोले देखो ये जो मिट्टी है, मिट्टी तो है ही है, हाँ मिट्टी से मैंने सीखा कैसे सहन करना है। टॉलरेंस पावर कैन नॉट एग्जिस्ट, कैन नॉट एक्सीड। जैसे हमारा वैष्णव, हमारा चैतन्य महाप्रभु जी ने वैष्णव का क्या करना चाहिए सिखाया, त्रिनाद विष्णु चेनो तरल विश्वेशन अमानिनो मानदिनो कीर्तनियो सदारी ए। और भजन रहस्य में भक्तिविन ठाकुर ने लिखा है कीर्तन में, वृक्ष जनो कटिलो किछु ना बोलोय, सुखाइया मोई लेकारे पानी ना मांगवाय, जेई जा मांगवाय तारे दे आपन धन, घर्म विष्टि सहे आनेर करे रक्षण। है ना लिखा भजन रहस्य में, क्या है भक्तिविन ठाकुर जी ने लिखा है ना, ये त्रिनादोपी श्लोक का
व्याख्या है। ये जो महाप्रभु का जो त्रिनादवी श्लोक है, त्रिनादवी सुनिजो तरव अमान्य माधव कीर्तन सदैव, इसका एक्सप्लेनेशन है। कीर्तन का माध्यम, कीर्तन में भक्ति बोलेगा वृक्ष जनो काटिले हो किचु ना बोलोय, सुकाइया मोइले कारे पानी ना मांगवाए, जेजा मांगवे तारे दे अपन धन, गर्म बिस्टि सहे अनेर करे रक्षण। बड़ा मजादार शिक्षा है भक्ति बोले। देखो जैसे एक वृक्ष है, वृक्ष इसको काटो पीटो काटो कुछ नहीं बोलने वाला, और पानी किसी ने नहीं दिया, हफ्ता भर पानी नहीं दिया तो किसको बोलेगा, कुछ नहीं बोल रहा है, पानी नहीं दिया किसी ने, बोले ठीक है चलो ये भी ठाकुर जी का अरेंजमेंट है, ठाकुर जी का इच्छा से ही चल रहा है सारे। ये आपस में पाता हिलमिल होता है, वृक्ष का वृक्ष पेड़ का जो पत्ता है ये भी हिलता है ठाकुर जी की इच्छा से, मिलता नहीं। तो भक्ति में ठाकुर जी ने दिखाया वैष्णव को कैसा होना है, वृक्ष जनो काटिलो किछु ना बोले, और सुखाइया मोइले, और एकदम सूखा मर गया फिर भी बोलेगा नहीं मेरे को पानी थोड़ा दे दे, थोड़ा पानी डाल, बोलेगा नहीं। सुखाइया मोइले करे पानी ना मांगवाए, और उल्टा ऊपर से जो मांगोगे वही दे रहा है। अरे हमने आपको काटा था कल, तो क्या हुआ, ले जा, क्या लेना है ले जा, फल लेना है ले जा, फूल लेना है ले जा, पत्ता लेना है ले जा। जैसे बेल, बेल है ना, वुड एप्पल, बेल जानते हो ना, बेल वृक्षो, उसका फल लगता है पत्ता लगता है भोले बाबा का, खाता भी है कोई आदमी, और उसका जो बॉडी है बेल वृक्षों का वो जग में लगता है, हैं बेल काष्ठो। तो ऐसा है, वृक्षों को काटो पीटो पानी मत दो, काटो पीटो पानी मत दो, कुछ भी करो, हैं बेल वृक्षों को काटो पीटो जल मत दो कुछ पानी मत दो, फिर भी बेल वृक्षों को या कोई भी आम्र वृक्षों को जाम वृक्षों को काटो पीटो कुछ भी करो, पत्ता ले लो फूल ले लो फल ले लो, और ऊपर से काटना शुरू कर दो, ढाक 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 ढाक। अरे काट, वृक्षों बोलेगा नहीं, अरे याद नहीं है क्या, शर्म नहीं होता, काल दिया इतना फल दिया इतना पत्ता दिया तू काट रहा है मेरे को, नहीं बोलेगा, बोलेगा क्या, नहीं बोलेगा ना, कैसे बोलेगा, इसका नियम नहीं है। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण भी सुंदर बताया ना, जंगल में भटकते हुए, जंगल में भटकते समय वृंदावन में भगवान ये पेड़ों को गुरु माना, भगवान पेड़ों को गुरु माना, बोले देखो ये साधु माना, और देख दोस्तों मेरा दोस्तों ऐ मेरे दोस्तों ये देख लो कैसा है, बोले क्या है, मैं एतावत जन्म साफल्यम देहिनामियो देहिसु प्राणैरर्थैर धिया वाचा श्रेयो आचरणम सदा। देखो कितना सुंदर, ये जो वृक्ष है, ये वृक्ष देखो मेरे दोस्तों, देख लो ये वृक्षों का कितना गुण है। देखिए अपना पूरा जिंदगी औरों के लिए, अपना पूरा जिंदगी औरों के लिए जीते हैं, ये जो वृक्ष है ना ये औरों के लिए जीते हैं, अपने लिए नहीं जीते हैं। क्या अपना फल खाता है, कहीं खाता है, कल चर्चा करेंगे। देखिए नदी भी ऐसा है, अपना पानी नहीं पीते, सब कोई को बांटते हैं, कितना बड़ा साधु है। देखो हमारा जीवा भी साधु है, कल चर्चा करेंगे, हमारा जीवा भी साधु है, हाँ हमसे बड़ा साधु है। एतावत जन्म साफल्यम देहिनाम इह देहिषु प्राणैरर्थैर धिया वाचा श्रेयो आचरणम सदा। एतावत ये वृक्ष जैसा है, इसका जो सहनशीलता, इसका जो एंड्योरिंग पावर, इसका जो एंड्योरिंग पावर है ये देखने वाला चीज है।
यही हर जीवों को ऐसा होनी चाहिए, जे दूसरे के लिए जीना, तब तो पूरा पृथ्वी का हालत बदल जाएगा। कोरोना फोरोना प्लेग कुछ नहीं आने वाला है, ये तो खतरनाक है दूसरे को मारने के लिए। महाराज हम अच्छा रहे दूसरे को मार दे, कैसा विचार है? फैला दिया बायोलॉजिकल वेपन, मरो तुम, पूरा दुनिया मर रहा है, ऐसा खतरनाक है। एक जंगली जानवर भी इतना खतरनाक नहीं है, एक जंगल का जंगली जानवर भी इतना खतरनाक नहीं है जितना आदमी है। आदमी जैसा कुछ भी कर सकता है, देखो क्या कर दिया, कितना लाखों आदमी का जान ले लिया, क्या करे, ऐसा ही है। इसलिए जंगल में जानवर का संख्या बढ़े, रास्ता में कुत्ता का संख्या बढ़े, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन आदमी का संख्या बढ़े तो पहले देखना है आदमी है क्या नहीं, पैयामा है क्या है, जानवर है, जानवर से भी बढ़कर है। इसलिए बचपन में पढ़ा था जगदानंदो बोल के एक कवि है, इसका पढ़ाई स्कूल में आता है, भले उन्होंने लिखा जंगल से एक जंगली जानवर को उठा के लाए, इट कैन बी पॉसिबल, जंगल से एक जंगली जानवर को उठा के लाए, हो सके कि संभव है। मैंने देखा भी है किसी का घर में शेर को पालन कर रहा है, अरे बाप रे, वो खेल रहा है घर में, बाप रे खेल रहा है, है क्या करे, हो सके। लेकिन जगदानंद जी ने लिखा है, ये मेटेरियल कवि है, कोई स्पिरिचुअल कोई टच नहीं है। काजी नजरुल इस्लाम, इसका जो स्पिरिचुअल थोड़ा बहुत टच है, रविंद्रनाथ ठाकुर का भी है, इसका नहीं है, और बाकी जो कभी भी है सब मेटेरियल है सब ये एकदम मेटेरियल, एकदम पूरा मेटेरियल, ये कभी कुछ नहीं है इसका, कम्युनिस्ट कवि, हम नाम नहीं बताना चाहे, लड़ाई लग जाएगा। वो बोला पूर्णिमा का जो चांद है, पूर्णिमा का जो चांद है अगर रोटी बन जाए तो दो आदमी का भूखा खत्म हो जाए। हम बोला तुम गाधा हो, कोई जानवर हो, क्या हो, हे पूर्णिमा का जो चांद है इस इतना सुंदर है, कितना कविता लिखा है सारे कवि ऋषियों ने, और तुमने बोला ये अगर रोटी बन जाता तो दो आदमी का भूखा खत्म हो जाता, कि इतना इतना तुम कट्टोर हो, हैं इतना कम्युनिस्ट हो, बाप रे बाप रे बाप रे बाप, अरे हम तो इसका नाम भी मुंह में नहीं लेता, नाम लेने से अच्छा नहीं है, बूढ़ा है। पूर्णिमार चांद जनो है झलसानो रूटी, झलसानो मतलब एक आग में जला हुआ रूटी है, वो दो आदमी खा के अपना भूख को बुझा सकता है। तुम्हारा अंदर में इतना भूखापन है तुम कुछ नहीं कर सकोगे, ऐसा है। तो भगवान जी ने, भगवान कृष्ण ने सिखाया अपना दोस्तों को, ये दोस्तों देखो अहो ऐशाम वरम जन्म, पहले बोला देखो काल चर्चा का टाइम नहीं है, अहो ऐशाम वरम जन्म, देखो हे दोस्तों ये वृक्ष जन्म कितना ऊपर है, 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 अपना लिए अपना लिए बिल्कुल सोचता नहीं, औरों के लिए जीता है, एक साधु का भी जिंदगी है औरों के लिए, ये साधु अपने लिए जीता नहीं है, वो जीता है इसलिए कि जीने से दूसरे का मंगल हो जाए। लेकिन आदमी सोचता है कि अरे लूट रहा है, माला माल लूट रहा है, इतना इज्जत लूट रहा है, इसको मारो काटो बंद कर दो, हैं ऐसा हिंसा है। अहो ऐशाम भरम जन्म सर्व पानी उपजीविनाम सुजनस्य एव जेषां वै विमुखा यन्ति नार्थिना, क्या अहो ऐशाम वरम जन्म, ये वृक्ष जन्म, ये वृक्ष जन्म कितना ऊंचा जन्म है देखो, क्योंकि सारे प्राणी जो है इसके सहारे जीता है, ये अगर फल फूल नहीं देते जो जीते कैसे, ये वृक्ष अगर छाया नहीं देते शैडो, ये वृक्ष अगर अपना फल पत्ता से शैडो छाया नहीं देते तो हम लोग कैसे गर्मी के समय में बसते। अहो ऐशाम वरम जन्म सर्व पानी उपजीविनम सुजनस्य एव जेषां वै
विमुखान जंतिनाथिना। बड़े देखो ये वृक्षों का सामने कुछ भी मांगो, कुछ भी मांगो, कुछ भी मांगो, फल मांगो, पता मांगो, हैं लकड़ी मांगो, वो ना नहीं बोलेगा, ना बोलेगा, नहीं बोलेगा। भगवान बोल रहे देखो कोई भी कुछ मांगने के लिए उसका सामने आता है, इतना दात इतना दानी है कि कुछ भी दे देता है। याद है ना, ये हमारा इंद्र महाराज जी ने वज्र बनाया, किस ऋषि सा किस ऋषि था उसका नाम याद है ना, और ऋषि को बोला अब शरीर छोड़ दो। ऋषि बोले छोड़ी क्यों छोड़ दूं, बोले शरीर छोड़ने से महाराज आपका जो शरीर है इसमें जो हड्डी है ये हड्डी से हमने अस्त्र बनाएंगे वज्र। अरे थोड़ी अपना शरीर को कोई छोड़ता है, मजाक करने आ रहे हो क्या? बोले महाराज महाजन जो है जो जो महापुरुष है वो तो औरों के लिए अपना जिंदगी देता ही है, तो हमने प्रार्थना को क्षमा करना है, क्षमा करना। और इसी ने अपना प्राण को दे दिया। बोले ठीक है मैंने तो मजाक उड़ाया, हे राजन इंद्रो मैंने मजाक उड़ाया आपका साथ, ऐसे तो देगा ही हमारा शरीर दे देंगे। आज ये शरीर लेकर इंद्र महाराज चला गया, इंद्र महाराज जाके इसमें से अस्त्र बनाया, इसने वज्र बनाया। ये भी होता है, क्यों नहीं होता है? तो वैष्णव जैसा है, वैष्णव का काम है दूसरे को लिए जीना, दूसरे को बचाना। हरि भजन करने का मतलब दुनिया का मंगल हो जाए। इसीलिए अहो एसाम बरो जन बरम जन्मो सर्व प्राणी उपजीविनम सुजनस्य एव ये सांभई विमुखा जानती नाथिना। कोई अगर बोले ए भाग भाग हम नहीं देंगे, कभी नहीं बोलते। आओ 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 क्या लेना है बोलो, ले जाओ ले जाओ ले जाओ जो लेना है, फिर भी कुछ नहीं बोलता। अरे काट क्यों रहे हैं मेरे को, याद नहीं है आपको काल लकड़ी दिया, काल आपको सहारा दिया, फल दिया, आप काट रहे हो, कुछ नहीं बोले। और इसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने प्रशंसा किया, वृक्षों को प्रशंसा किया, बोलना शुरू कर दिया, एतावत जन्म साफल्यम देहिनाम इह देहिषु। ये शरीर धारण करने का मकसद क्या है, ये शरीर धारण करने का मकसद क्या है? मकसद ये है जे प्राण तन मन धन देके भगवान का सेवा करो, मतलब दूसरों का मंगल करो। प्राणैर अर्थैर धिया वाचा श्रेयो आचरणम सदा। मैंने थोड़ा अर्थ को चेंज किया लेकिन ये भक्ति का फेवरेबल है। ये जो श्रेयो लिखा हुआ है ना, ये श्रेयो श्रेय अर्पयो, श्रेयो तो भक्ति को ही बोला जाएगा, भक्ति आचरण को ही, इसीलिए मैं थोड़ा चेंज किया लेकिन ये भक्ति का अनुकूल है। प्राणैर अर्थैर धिया वाचा, दूसरा अर्थ भी हो सकता है, कोई आदमी अगर दूसरा अर्थ कर दे हो सके, लेकिन ये श्रेय आचरणम सदा इसके द्वारा ये माने बैठना चाहिए कि हरि भजन करने से जगत का मंगल होता है। जो हरि भजन करता है ये इसका आजू बाजू में जितना सारे प्राणी रहता है उसका मंगल होता है, होता कि नहीं? मैं एक साधु अगर प्रवचन करे, हरि कथा बोले, कोई नहीं है तो ठीक है ठाकुर जी को सुनाओ, इसमें क्या होता है? आजू बाजू में पेड़ पौधा जो है और प्राणी है सूक्ष्म रूपी भूत प्रेत, उसका भी मंगल होता है। महाप्रभु हरिदास का साथ चर्चा की, नाम का महिमा, हरिदास बोले कितना प्राणी का मंगल हो जाता है हरिनाम के द्वारा, होता नहीं? देखने में कोई नहीं है, कोई नहीं तो है, बहुत सारे प्राणी है सूक्ष्म रूप धारण कर रहे। तो मैंने ये श्रेय आचरण जो है भक्ति आचरण ही पकड़ा, ये पक्का, ये असली मीनिंग यही होनी चाहिए। तो बाकी मीनिंग अगर कोई ले उसका माने वो ये हो सकता, प्राणैर अर्थैर धिया वाचा श्रेय, सब कोई का सेवा करो, लेकिन सेवा शब्द जो है
ये एकमात्र भगवान का सेवा छोड़कर गाधा का सेवा, घोड़े का सेवा, कुत्ता का सेवा, महाराज दरिद्र नारायण का सेवा, ये मायावादी विचार है। सेवा शब्द जो है किसी जगह लगता नहीं, पंजाब में, हरियाणा में, हर जगह पानी का सेवा है, सब कुत्ता का सेवा, बिल्ली का सेवा हो रहा है, लेकिन सेवा शब्द नहीं चलेगा यहाँ, कुछ कर रहे हैं वो लोग। सेवा ये शब्द जो है एकमात्र भगवान, भक्तों, धाम, नाम, इसका साथ जोड़ा हुआ है, ध्यान रखना, बोलना नहीं। एतावत् जन्म साफल्यं देहिनां यो देहिषु प्राणैरर्थैर् धिया वाचा सेव आचरणं सदा। कोई अगर हरिभजन करे तो उसका लिए तो मंगल हो, ये हरिभजन अगर ना करे दूसरे का क्या मंगल करेगा? दो रोटी दे देगा, एक कपड़ा दे देगा, रोटी कपड़ा मकान का, रोटी कपड़ा मकान का समाधान कोई समाधान नहीं है। रोटी कपड़ा मकान का समाधान समाधान नहीं है, ये समाधान नहीं है। समाधान है दूसरे को हरि भजन में लगाना, उसका चेतना का जागरण करना है, इसका चेतना का जागृत जागरण कर देना, यही तो सेवा है। हर जीवात्मा करोड़ों करोड़ों अनंत जीव मर रहा है, हाय हाय, सब कोई को हरि भजन में लगाओ, हरि कथा सुनाओ, कोई अपना स्वार्थ का बात मत सुनाओ। तब तो सोचे साधु, साधु तो ऐसा वैसा नहीं है, हैं? साधु क्या ऐसा हो जाए, ऐसा विचार करे साधु हो जाए। तो आज समय खत्म, काल आप लोगों का आशीर्वाद से फिर कोशिश करेंगे। कलेन नष्ट प्रलये बनियम वेद संगीता मया दो ब्रह्मणे प्रक्ता धर्मो जस्याम मदात्मक वांछा कल्पतरु के पासिंद पतितानं पावन वैष्णव्यो नमो नमः।